तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा राइड किया है, तो अभी हम देखते हैं, आपको इसका व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे चेन कवर मैंने स्कूटी लगाया था, मॉडिफाई किया था, तो इसमें बिल्कुल टच नहीं कर रहा है अंदर तक। ये आप देख सकते हो यहाँ पे। और स्टॉक चेन कवर जो है उसको भी टच नहीं करेगा। तो अभी जो मैंने राइड किया है, तो अभी मुझे झटका कम लग रहा है और सस्पेंशन भी अच्छा वर्किंग में है। तो इसका हाइट कम है, इसलिए थोड़ा सस्पेंशन जो है वो वर्किंग में है।